दोस्तों, जैसा आप लोगों ने देखा कि ये योगी आदित्यनाथ महाराज जी का उत्तर प्रदेश है। दोस्तों, जय जय श्री राम। महाराज जी ने क्या बोला है आप लोगों को अच्छे से पता है, और वो उस चीज़ को जो बोलते हैं उसको लागू भी करते हैं। ये योगी महाराज का उत्तर प्रदेश है। यहाँ पे दंगाइयों के साथ में कैसे सख्ती के साथ में निपटा जाता है और उनको कैसे 72 हुरों के पास में भेज दिया जाता है, ये आप लोगों ने देख रखा है। ये उत्तर प्रदेश है, ये दिल्ली में नहीं है। आप लोगों को क्या लगता है दोस्तों कि योगी आदित्यनाथ महाराज को 2029 में प्रधानमंत्री पद का दावेदार होना चाहिए? कृपया करके आप लोग मेरा भी सपोर्ट करें और योगी आदित्यनाथ महाराज जी का भी सपोर्ट करें। दोस्तों, जय जय श्री राम।